ये है कुछ कमाल के फैक्ट। आखिर एस्ट्रोनॉट स्पेस में नाक कैसे खुजाते हैं? क्योंकि अगर स्पेस में हेलमेट उतारा तो वापस पहन नहीं पाएंगे। इसके लिए हेलमेट के अंदर एक छोटा सा वेलक्रो लगा होता है जिससे वो आराम से खुजली कर सकते हैं। इसके अलावा एक बड़ा सा फोम प्लग भी हेलमेट के अंदर फिट किया जाता है जिससे अंदर तक खुजली की जा सकती है। 1929 में ग्लेन और चार्ल्स नाम के साइंटिस्टों को एक फालतू आइडिया आया। उन्होंने सोचा क्या बिल्ली को एक टेलीफोन बनाया जा सकता है, तो उन्होंने एक बिल्ली को बेहोश करके उसकी खोपड़ी खोली और एक तार का एक हिस्सा बिल्ली के दिमाग से जोड़ा और दूसरा हिस्सा एक ट्रांसमीटर से जोड़ दिया और जो भी बिल्ली के एक कान में बोला जा रहा था वो 15 मीटर दूर लगे रिसीवर में सुनाई दे रहा था। फिर उन्होंने बिल्ली को मार दिया, जिसके बाद उन्होंने फिर से कान में बोला और इस बार दूसरे आदमी को कुछ